वेलकम बैक टू माय चैनल। तो हम लोग आज बोगीबिल में पहुंच गया बोट कैफे में घूमने के लिए आया है। तो मेरा साथी मेरे फ्रेंड के साथ आया है। हेलो गाइस। ओके। यहाँ में जगह बहुत अच्छा है, आप लोग को दिखाएंगा। ये सब मेरा फ्रेंड है, ये लोग के साथ आया हुआ है। आई लव बोगीबिल। तो हम करने नहीं रहे। जल्द से जल्द इसका फॉलो करता है, मिलियन सब्सक्राइबर कर दीजिए। देखिए यहाँ से नज़ारा देखिए, इतना अच्छा है। वाह वाह वाह। अभी हम लोग यहाँ पे फोटो खींच रहे हैं। ये है कैमरामैन। ये है बुमा यूटन and this is Motu Singh. Oh, sorry. Throw on here. And this my cuteness, cutie pie. Yeah, or yeah, she is very intelligent. Or there, here you. And my favorite person. The Dosho. फोटो सेशन हो गया। अभी हम लोग कहाँ पे जा रहे हैं? एक्सक्यूज मी, कहाँ पे जा रहे हैं? फोटो सेशन तो हो गया, कहाँ जा रहे हैं? और क्या है? ओह कंफू पेंडा। आपका बहुत मैचिंग हो रहा है। अभी भी फोटो सेशन खत्म नहीं हुआ है। हो गया। यहाँ में सब छोटा कैफे बहुत ज़्यादा है। यहाँ का अंदर में कैफे मीन्स छोटा वाला रेस्टोरेंट है। और यहाँ में म्यूजिक प्ले करके रखा हुआ है। कुछ कहना है? फिलहाल अभी हमको बोट कैफे में जा रहा है, पहली बार। एक्साइटेड नहीं हो रहा क्योंकि इससे पहले भी क्या है कुछ तो। आपका क्या कहना है? हम वीडियो ले रहे हैं, शॉट ले रहे हैं। ओए समझे? और नमस्कार। आज हम लोग सी ड्राइविंग बनाएंगे। सी राइडिंग में जा रहे हैं ना, तो इस शिप में जा रहे हैं ना, बहुत अच्छा लगता है। और आज हमको मौका मिला जाने का, तो हम है और मेरा साथ में दोस्त लोग भी है, और ये मेरा बहुत बड़ा वाला दोस्त, तो हम साथ में जाएगा अभी। बहुत एक्साइटेड है। थैंक यू। ठीक है, मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ। फर्स्ट टाइम पहले से प्लान किया था जाने के लिए, आज जाने मिल रहा है। देखते हैं कैसा है अंदर में। फाइनली एंट्री मिल गया। कौन है? वाह, ना अच्छा दिख रहा है।
어떤 거 드시나? कॉफी सारा पैसेंजर बैठ गया हुआ है। हम लोग का सीट कॉर्नर कॉर्नर में मिला है अभी। चिकन फ्राई फ्राई लो रहा अजय kamu lengkap अभी ऑर्डर कर रहे हैं हम लोग ऑर्डर। 3 kol kopi 3 कोल्ड कॉफी। Achala semtumanang Achalarang dumanyong Sidungni nam kinchare Jatsundi lungki tondo Tham chala lotte mache Lang sola zemo matse Gang chung tse lamde jalam shiyang kangche Oh yeah yeah Oh yeah yeah Bitse di te kisana Tawala ning bukona Simtoda mikjudi Kyarira kyune shudan Yeah yeah Oh ajala 야야 상무 인다. 오케이 now we stop. सुना था आप तो क्या रंदी दिले भाई। 야 이거 나 콜리는데 너무 ये निंजरे थी। ओ BTS का जी BTS वर्ल्ड। पानी का अंदर में कूदेगा ये अभी। सोनम सिलेक्ट नो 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 ऐसा मत करो सिस्टर। नहीं नहीं सिस्टर ऐसा मत करो अरे मत करो नहीं कर सकते कि सोपे समेटेगा मुझको तू बता जरा कोई कैसे इन्हें समझाए इंसानियों के मन में कभी कार है जाने बलमा गोरे पे क्यों सवार है जाने बलमा घोड़े पे क्यों सवार है कोई कैसे इन्हें समझाए रजनिया के मन में अभी कार है। एने दिला जो थैंक यू। जाबलो जिदा एने जिदा Aku nasinya dong, buat kawan. Kami apa? Aku nasinya dong. कर सकते हैं। भैया दुबई की छोड़ेगा ये। मगर सच्ची जामा एने जागा जिदा कोई कोड देगला 용이 네 말에 레프레지 아 폴더 ओवरचार्ज के अब तो कोर्स में ये दीदी भी देख चला अरे चेहरे अभी शिमला दे हमारा एक YouTube चैनल है हाँ ठीक है भूमो यूट्यूब बोल के सर्च करना ठीक है। तो यहाँ पे कितना तक अभी चलाते हैं दिन सुबह कितना से स्टार्ट होता है 12 बजे से स्टार्ट होता है और रात का 8:30 बजे तक खत्म है माने ये लास्ट है ना 7:30 बजे और एक ट्रिप जाएगा अच्छा आदमी आने से जाएगा आदमी नहीं आने से तो आदमी कितना आता है दिन में दिन में आते हैं बहुत आता है कहाँ से आता है अभी तो ऑन सीजन क्या हो गया ना अभी कम है हाँ संडे का देववार को और शनिवार को 2 दिन तो होता है। आपका नाम जोगेश्वर आजम जोगेश्वर आजम मिलके बहुत अच्छा लगा थैंक यू और अच्छा बहुत अच्छा चलाते हैं आप
Yeah. Yeah, hero to Here is a Titanic. Thank you so much. It's a bedroom. Oh, Zamo, क्या तरफ गया? Back side. No, दिन हम तो दे दो. लटकाना नहीं है भाई, करना है. I know. Ya da. सही था आज का दिन तो मजा ही मजा भैया नहीं जाएगा मजा कर रहा है नहीं नहीं जा सकेगा So how's feel? My feel is still feel. कहाँ? नालियापुर. हाँ नालियापुर. हाँ, आजा. नालियापुर. ठीक है कितना 50. चलो